नमस्कार, ममता किचन में आपका स्वागत है। आज हम भिंडी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने 300 ग्राम भिंडी धो के इस तरह से रखनी है। इसको आप इस तरह से काटें। बीच में से चेक कर लें कोई कीड़ा वगैरह ना हो, और इनका पानी धो के अच्छी तरह सुखा लें, फिर काटें। दो बड़े प्याज को काट लिया है। 10-12 लहसुन की कलियां, इसको भी हमने बारीक काट लिया है। मसालों में आधी चम्मच मिर्च है, 2 चम्मच धनिया है, आधी चम्मच राई है, काली राई है, आधी चम्मच हल्दी है, 1 नींबू है, अमचूर पाउडर है, नमक स्वाद अनुसार है। भिंडी में सबसे पहले हम ये थोड़ी हल्दी डालेंगे और 1 चम्मच नींबू डाल देंगे। इस तरह से नींबू का रस, इससे भिंडी की जो लेस होती है वो खत्म हो जाती है। और थोड़ी देर इसको हम ऐसे मिक्स करके रख देंगे। भिंडी बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। अब इसमें हम 2 चम्मच तेल डालेंगे। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है, इसमें ये सरसों डाल देंगे। सरसों थोड़ी चटक जाए, इसमें ये लहसुन डाल देंगे। लहसुन हल्का भुन जाए तो इसमें ये प्याज डाल देंगे। लहसुन हल्का भुन गया है, अब इसमें ये प्याज डाल देंगे। और इनको हल्का सा भूनेंगे प्याज के। अब प्याज थोड़ी हल्की भुन गई है, हमें प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो इसमें ये भिंडियाँ डाल देंगे। भिंडी को थोड़ी देर चलाएंगे प्याज के साथ। अब इसमें मिर्च डाल देंगे, धनिया पाउडर, अमचूर, हल्दी, सारी चीज़ों को डाल के मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं। अब इसको हम 2 मिनट के लिए ढक देंगे। अब 2 मिनट हो गए हैं, इसको हम एक बार चेक कर लेंगे। भिंडी को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जल्दी बन जाती हैं ये। भिंडी हमारी बन चुकी है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक डाल के मिक्स कर देंगे और ये नींबू डाल देंगे। भिंडी में लेस बिल्कुल नहीं है, अलग अलग बननी है भिंडी, तो आप भी इसी तरह जरूर बनाएं। अब भिंडी बनकर तैयार है। इसमें मैंने नमक और नींबू डाला था, वो भी अच्छे से मिक्स हो गया है। ये अलग अलग है, तो गैस हम बंद कर देंगे। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल देंगे। आप भी इस तरह जरूर बनाएं भिंडी, और हमें बताएं कि कैसी लगी आपको। इस तरह मैंने प्लेट में निकाल ली। ये भिंडी बनकर तैयार है। ये बहुत जल्दी बन जाती हैं और खाने में भी बहुत अच्छी लगती हैं।
तो आप भी इस तरह ज़रूर बनाएं। और मेरी रेसिपी आपको पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।